आज हम आपको बताने वाले हैं बॉस का फ्रिज में अगर कूलिंग ना हो तो क्या प्रॉब्लम होता है। तो इसका अगर कूलिंग ना हो तो इसका पीसीबी का प्रॉब्लम हो जाता है। ये पीसीबी, ये देखो, ये बॉस का फ्रिज का पीसीबी है, इसमें प्रॉब्लम आ जाता है तो कूलिंग नहीं होता। बॉस फ्रिज नॉट कूलिंग, इसको सर्किट में फिर काम करना पड़ता है इसमें। ठीक है, बॉस का फ्रिज कैसे रिपेयर करें।